आदाब नाज़रीन, आपके महबूब चैनल सेहत रेमेडीज़ बाय बाजी परवीन एक बार फिर वालाना इस्तकबाल आपकी बाजी परवीन सलाम बजा लाती है, कबूल कीजिएगा। नाज़रीन, जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है और बहुत ज़्यादा शदीद खांसी का हमला होता है, अगर आपको खांसी खुश्क है या बलगमी खांसी है तो आपने इस रेमेडी को ज़रूर इस्तेमाल करना है, जिसमें आपने 2 चीज़ों का इस्तेमाल करना है, जिसमें गुड़ है और हल्दी का इस्तेमाल करेंगे। हल्दी आपने पाउडर बनाना है, जो साबुत लेकर आए उसका ही आपने पाउडर बनाना है, पिसी हुई हल्दी बाज़ार से नहीं लेनी, शर्त ये है। ठीक है जी। अब आपने दोनों चीज़ों को किस तरीके से बनाना है, अगर किसी को बहुत ज़्यादा खांसी ख़त्म नहीं होती तो आपने इस रेमेडी को बनाकर जब इस्तेमाल करेंगे आप खुद खुश हो जाएंगे। अब आपने क्या करना है कि गुड़ 1 पाव लेकर आए, इसको अच्छे तरीके से कूट लें। जब ये कूट लेंगे तो इसमें 50 ग्राम हल्दी मिलाकर इसकी छोटी छोटी गोलियां बना लें। हर 3 घंटे बाद एक गोली मुंह में रखें और चूस लें टॉफ़ी की तरह। इंशाल्लाह खांसी ख़त्म हो जाएगी। बस आपने ये अमल करना। महंगे से महंगे शरबत, महंगी से महंगी दवाइयाँ और फिर डॉक्टरों के चक्कर आपके लगाने ख़त्म हो जाएंगे। और ये दवाई आपको इतनी फ़ायदा देगी कि आप खुद जब इस्तेमाल करेंगे ना तो आपकी खांसी जब आपको ख़त्म होती महसूस होगी और रात को जब सुकून से सोएंगे तो आप मेरे लिए ज़रूर दुआ करनी है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। इसी तरह के नुस्खे हासिल करने के लिए आपने मेरे चैनल जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिले। तो इसी तरीके से आपने मेरी वीडियो को शेयर करते रहना है ताकि दूसरे लोग भी फ़ायदा हासिल कर सकें और आप लोगों के लिए दुआ गो हो जाए। तो बहुत शुक्रिया जी मेरी वीडियो को देखा सुना। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।